तो हेलो एवरीवन, वेलकम बैक माय चैनल इंडियन यूट्यूब परितांजलि। होप यू ऑल आर विल बी गुड। तो नए चैलेंज के साथ मैं आपके सामने प्रेजेंट हो गई हूँ। तो भाई बहुत सारी रिक्वेस्टें आ रही थी और चैलेंज के लिए तो मैंने उसमें से कुछ एक्सेप्ट कर लिए हैं, बट मैं इकट्ठे तो सारे दे नहीं सकती हूँ, चैलेंज कर नहीं सकती हूँ। तो मैं वन बाय वन आपके साथ वो शेयर ज़रूर करूँगी। तो फर्स्ट में चैलेंज एक्सेप्ट जो मैंने किया है वो काफ़ी दिनों से आ रहा था और इसके मैं ऑलरेडी अपने चैनल पर वीडियो अपलोड कर चुकी हूँ, पार्ट 1 और पार्ट 2। अगर आपने नहीं देखा है तो भाई क्या देखा है। अगर आपने नहीं देखा और आप देखना चाहते हैं तो उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप वहाँ से जाके देख सकते हैं। भाई देखना भी बनता है और काफ़ी अच्छा है, काफ़ी सारा आपने उसमें प्यार दिया और ऐसे ही प्यार वो आगे मेरे ये वाले वीडियो में भी बनाए रखना। तो गाइस जो मैं चैलेंज आज करने वाली हूँ वो चैलेंज है सीजनिंग पार्ट 3। तो भाई इसके लिए काफ़ी रिक्वेस्टें आ रही थी और आज एक चीज़ भी मैं शेयर कर दूँ कि पहले से ही मुझे थोड़ा सा कोल्ड है, बट फिर भी मैं ये चैलेंज कर रही हूँ। और वही चैलेंज आया था, जैसे कि मैंने फर्स्ट तो वॉशरूम में अपने बनाया ही था, सेकंड मैंने नहीं बनाया था, बट उसके लिए आया है कमेंट चैलेंज के लिए कि आप पार्ट 3 वॉश बेसिन में ज़रूर बनाइए। तो गाइस आपकी फरमाइश के अनुसार मैं देख लिया, मैं वॉश बेसिन में बना रही हूँ। ओके, तो पहले से ही मुझे कोल्ड है और मैं वॉश बेसिन में बना रही हूँ और टाल में कम से कम यूज़ करूँगी। तो यही रिक्वेस्ट थी ना। तो कोई मेरे सब्सक्राइबर हैं जो कि हैं ज्योति प्रकाश मिश्रा जी, तो थैंक यू, आप मुझे इतना सपोर्ट कर रही हैं। मैं देख रही हूँ आप मेरे हर एक वीडियो में कमेंट करती हैं, मीन्स आप मेरा हर एक वीडियो देखती हैं, तो तहे दिल से शुक्रिया। और ये उन्हीं की फरमाइश थी तो आज मैं वो पूरी कर रही हूँ। स्पेशली ज्योति जी ये आपके लिए है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। लेट्स स्टार्ट द वीडियो। मैं ये वीडियो जूम करके बना रही हूँ, काफ़ी आ रहा था कि जूम करके बनाइए, फ्रेश लाइट के साथ बनाइए। तो गाइस फ्रेश लाइट तो मैं यहाँ पर यूज़ नहीं कर सकती हूँ, तो बस मैं, लेकिन हाँ जूम करके ज़रूर दिखा सकती हूँ आपको, तो आप देख सकते हैं। तो मैं इसी से बनाऊँगी और जूम करके ही बना रही हूँ, तो आप देख लीजिए। सॉरी, ये फेक नहीं है गाइस, ये रियल है। मैं मुंह बोल के छींकती हूँ, सीधी बात है। नॉइज़ का तो पता नहीं, लेकिन मेरे मुंह में से पानी ज़रूर आने लगता है।
एक मिनट आ रही है, रुक गए यार। ये भगवान आ जाए बस, क्योंकि ये रुक जाती है ना तो मेरी सांसें रुक जाती है। लाना पड़ेगी, आई थिंक लानी ही पड़ेगी, नहीं तो ये मेरा जीना मुश्किल कर देगी। तो पूरी नाक खुल गई मेरी, जो कि कोल्ड में बंद थी, और आई थिंक फिर से आ रही है। इसको करने में मुझे काफ़ी मज़ा आता है। लो देख ली। तो गाइस एक और आ रही है, फंस गई है। मैं तेरी अब इस वाली नोज में फंसी है। आ जा। सॉरी गाइस। तो गाइस ये था मेरा आज का वीडियो, मे भी आपको अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ गाइस भर भर के लाइक करना, कमेंट करना, एंड प्लीज़ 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 जो मेरे चैनल को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को प्रेस ज़रूर करना, जिससे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो मिलती हूँ नए वीडियो में नए चैलेंज के साथ, तब तक के लिए बाय बाय गाइस, लव यू, टेक केयर एंड हैव अ गुड डे। और इतना ही प्यार जितना आपने मेरे पहले के वीडियो में दिया उससे कहीं ज़्यादा प्यार दीजिए। तो मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में।